एवरीवन, वेलकम टू माय चैनल रिद्धि व्लॉग्स। आज मैं आपको बताने जा रही हूँ कि फ्रिज के डोर पे जो रबर होती है उसकी क्लीनिंग हम आसानी से कैसे कर सकते हैं, उसके बारे में बताने वाली हूँ। और क्या होता है कि रेनिंग सीज़न में वहाँ पे जो ब्लैक स्पॉट्स कह सकते हैं या फिर गंदगी कह सकते हैं, तो वो वहाँ पे कुछ ज़्यादा ही जमा हो जाती है। तो गाइज़, हमें हर रेनिंग सीज़न में 15 दिन में वहाँ पर सफाई करनी चाहिए कि जिसकी वजह से वहाँ पे ब्लैक स्पॉट्स या फिर गंदगी जमा ना हो। और समर सीज़न या फिर विंटर सीज़न हो तब हम हर एक महीने में भी वहाँ पे क्लीनिंग करें तो भी चलता है, पर रेनिंग सीज़न में हमें महीने में 2 बार क्लीनिंग वहाँ पे करनी ही चाहिए। और उसे साफ़ करने के लिए हमें चाहिए गाइस सिर्फ 2 चीज़ें। जो पहला तो है वो पुराना टूथ ब्रश और दूसरा है कोलगेट, जो हमारे घर में आसानी से मिल ही जाता है और ऑलवेज़ होता ही है। और इसे साफ़ करने के लिए मैं कहूँगी कि कोलगेट का ही इस्तेमाल करें तो ज़्यादा अच्छा है, पर यहाँ पे अभी मेरे लिए पास डाबर रेड का ही टूथपेस्ट था तो मैंने उसी से साफ़ किया है, पर मुझे लगता है कि कोलगेट का यूज़ करो तो ज़्यादा बेहतर रहेगा। तो और दूसरी बात ये है कि जिसके भी फ्रिज में वहाँ पे कुछ ज़्यादा ही गंदगी जमा हो तो आप टूथपेस्ट के साथ उसमें बेकिंग सोडा या फिर नींबू का रस मिलाकर उसे वहाँ पे लगाए तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। तो चलिए गाइस, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो गाइस, देख सकते हैं आप ब्लैक स्पॉट्स को। कॉर्नर के साइड जो है यहाँ पे कुछ ज़्यादा ही ब्लैक स्पॉट्स जमा हो जाते हैं, देखिए। अब हम एक ब्रश लेंगे पुराना वाला और उस पर पेस्ट लगाएंगे और थोड़े थोड़े स्पेस पे हम इसे अप्लाई करेंगे इस तरह से। इस तरह से लगाने के बाद हम उसे रब करेंगे, सारे रबर पर उसे हम फैला देंगे। और इस तरह से लगा के हमें 15 से 20 मिनट या फिर 30 मिनट तक इसे ऐसे ही लगे रहने देना है। फिर ब्रश की मदद से हमें इसे रब करना है 20 या 30 मिनट के बाद। और फिर एक हल्के गीले कपड़े के साथ हमें इसे पोंछ के साफ़ कर देना है। देखिए कैसे क्लीन हो गई है हमारी ये रबर की जो पट्टी है वो। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ लाइक करना ना भूलें। आने वाले दिनों में और भी आपको अच्छे वीडियोस देखने को मिलेंगे मेरी चैनल पे, तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें और शेयर ज़रूर करें। थैंक यू।